गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, टुडे वी आर गोइंग टू बी कंटिन्यूइंग हिस्ट्री लेसन वन, द इंडियन सब कॉन्टिनेंट एंड हिस्ट्री. वी आर स्टार्टिंग फ्रॉम पेज नंबर टू, फ्रॉम 1.2, ज्योग्राफिकल फीचर्स ऑफ इंडिया. आवर कंट्री इंडिया एक्सटेंड फार एंड वाइड, एंड इट्स नॉर्थ लाइज द हिमालयस, टू द ईस्ट द बे ऑफ बेंगाल, टू द वेस्ट द अरेबियन सी, एंड टू द साउथ द इंडियन ओशन, एक्सेप्ट फॉर द आइलैंड ऑफ अंडमान निकोबार एंड लक्षद्वीप. द रेस्ट ऑफ द कंट्री इज कंटिजियस. आवर कंट्री एक्सटेंड फार एंड वाइड. फार एंड वाइड मीन्स दूर दूर तक फैला हुआ हमारा कंट्री. एट इज नॉट्स लाई द हिमालयस. इन द नॉर्थ ऑफ आवर कंट्री इज हिमालयस, एंड इन द ईस्ट there is Bay of Bengal, and in the west the Arabian Sea, to the south the Indian Ocean, except for all the island of Andaman and Nicobar. मतलब अंडमान एंड निकोबार आइलैंड को छोड़ के जितने भी the rest of the country is contiguous. Contiguous means sharing a common border or connected through boundary. Next, we have to take into account this region, henceforth referred to as ancient India. When we study the ancient history of India before 1947, today's Pakistan and Bangladesh were also a part of India. If we want to study about this region, we have to study about ancient India. When we study about ancient history of India before 1947, that time Pakistan and Bangladesh were also a part of India. The following reasons are seen to be the important when we look at the course of Indian history. There are given some regions, the Himalayas, the second one, the plains of Sindhu, Ganga, Brahmaputra rivers, third one, the Thar Desert, fourth one, the Deccan Plateaus, fifth one, the coastal regions, 6-1, the island in the seas. These are the following reasons which are important to know the ancient history. First, we will study about Himalayas. See, here is given picture of Himalaya. Himalayas, the Hindu Kush and Himalaya ranges have created an impenetrable wall on the northern side of the Indian subcontinent. This wall has separated the Indian subcontinent from the desert of Central Asia. However, there is a land route through the Khyber and Bolan passes in the Hindu Kush mountains. This route was connected to an ancient trade route. The trade route from China passes through Central Asia and reach Arabia. It is known as the Silk Route or Silk Road, because silk was the main commodity exported to the western countries using this road. The route through the passes was used by many foreign travelers to enter ancient India. Many foreign travelers also came to India by this route. We know about the Himalayas. Himalaya is a mountains. The Hindu Kush and Himalaya ranges have created an impenetrable wall. Hindu Kush or Himalaya ranges means जो Hindu Kush और Himalaya के जो पहाड़ियाँ है, has created an impenetrable wall. Impenetrable means impossible to enter or impossible to pass through it on the northern side of Indian subcontinent. It is situated in the northern side of Indian subcontinent. This wall has separated the Indian continent from the desert of Central Asia. ये wall जो है Central Asia desert से Indian subcontinent को अलग करता है. However, there is a land route through the Khyber and Bolan passes. यहाँ पे land route है Khyber and Bolan passes in the Hindu Kush mountains. ये रूट जो है कनेक्ट करता है एंशियंट ट्रेड रूट को. जो एंशियंट टाइम में जो व्यापार के लिए रूट यूज़ किया जाता था उससे कनेक्ट करता है. द ट्रेड रूट फ्रॉम चाइना पासेस थ्रू सेंट्रल एशिया एंड रिच अरेबिया.
ये ट्रेड रूट जो है ये चाइना से पास होता है थ्रू द सेंट्रल एशिया और जाके अरेबिया तक पहुंचता है। इट इज़ नोन एज सिल्क रूट। इसे सिल्क रूट कहते हैं क्योंकि बिकॉज ऑफ द सिल्क वॉज द मेन कमोडिटी जो एक्सपोर्ट होता था, बाहर कंट्रीज में सेल किया जाता था, एक्सपोर्ट किया जाता था, उनमें से मेन जो थिंग्स था वो सिल्क था, जिसके कारण से दिस रूट कॉल सिल्क रूट और सिल्क रोड। द रूट थ्रू द पासेस वॉज यूज बाय मैनी फॉरेन ट्रेवल। ये रूट जो है बहुत सारे फॉरेन इन्वेडर्स के द्वारा भी यूज़ किया था। इन्वेडर्स मतलब जो लोग बाहर से आक्रमण करते हैं हमारे कंट्रीज पे, तो उसको कहते हैं इन्वेडर्स। तो जो फॉरेन इन्वेडर्स इस रूट को बहुत यूज़ करते थे टू इंटर एंशियंट इंडिया, एंशियंट हमारे इंडिया में इंटर करने के लिए पहले के ज़माने। मैनी फॉरेन ट्रैवलर आल्सो केम टू इंडिया बाय दिस रूट। और बहुत सारे फॉरेन ट्रैवलर्स जो घूमने आते हैं बाहरी देशों से हमारे देश में, दिस इज़ कॉल्ड फॉरेन ट्रैवलर्स, वो भी इस रूट को यूज़ करते थे। नेक्स्ट है द प्लेन्स ऑफ द सिंधु गंगा ब्रह्मपुत्रा। दिस रीजन कंसिस्ट ऑफ बेसिन ऑफ द थ्री बिग रिवर्स सिंधु गंगा ब्रह्मपुत्रा एंड देयर ट्रिब्यूटरीज। दिस रीजन एक्सटेंड फ्रॉम द सिंध पंजाब इन द वेस्ट टू द प्रेजेंट डे बांग्लादेश इन द ईस्ट। इट वॉज इन द दिस रीजन दैट द अर्लीस्ट इंडियन सिविलाइजेशन ऑफ हड़प्पा एंड द लेटर स्टेट आर एंड एम्पायर्स ऑफ एंशियंट इंडिया इमर्ज्ड। द प्लेन्स ऑफ सिंध गंगा ब्रह्मपुत्रा मीन्स जो एरिया जो है सिंधु रिवर, गंगा रिवर, ब्रह्मपुत्रा रिवर के किनारे का एरिया को कहते हैं प्लेन्स ऑफ द सिंधु गंगा ब्रह्मपुत्रा। दिस रीजन कंसिस्ट ऑफ बेसिन ऑफ थ्री बिग रिवर्स। ये तीन रिवर्स के किनारे का एरिया जो अभी मैंने बताया, सिंधु गंगा एंड ब्रह्मपुत्रा एंड देयर ट्रिब्यूटरीज। ट्रिब्यूटरीज में जो बड़ी नदियों से छोटी छोटी नदियाँ निकलती है, दिस आर कॉल्ड ट्रिब्यूटरीज। दिस रीजन एक्सटेंड फ्रॉम सिंध पंजाब इन द वेस्ट। वेस्ट में ये कहाँ से कहाँ तक फैली हुई है, सिंध पंजाब इन द वेस्ट से लेके प्रेजेंट डे बांग्लादेश जो अभी बांग्लादेश में इस तक ये फैली हुई है। इट वॉज इन दिस रीजन डैट द अर्लीस्ट एंड इन दिस रीजन देर आर अर्लीस्ट सिविलाइजेशन ऑफ हड़प्पा एंड लेटर स्टेट्स एंड एम्पायर ऑफ एंशियंट इंडिया इमर्ज। मतलब बाद में पहले यहाँ पे इंडियन सिविलाइजेशन हड़प्पा हुआ करता था और अभी बहुत सारे स्टेट्स और एम्पायर्स यहाँ पे बाद में एंशियंट इंडिया में इमर्ज हुए। नेक्स्ट है द थार डेजर्ट। द थार डेजर्ट स्प्रेड अक्रॉस राजस्थान, हरियाणा एंड सम पार्ट ऑफ गुजरात। अ पार्ट ऑफ द डेजर्ट लाइज इन टूडेज पाकिस्तान। द डेजर्ट हैज़ द सतलज रिवर टू इट्स नॉर्थ, द अरावलीज माउंटेन रेंज टू इट्स ईस्ट, द रन ऑफ कच्छ टू इट्स साउथ एंड द इंडस सिंधु रिवर टू इट्स वेस्ट। द घाघर रिवर डैट ओरिजिनेट्स इन हिमाचल प्रदेश रिचेज द थार डेजर्ट। इट इज़ नोन एज हकरा इन पाकिस्तान। इट कोर्स इन राजस्थान एंड पाकिस्तान हैज़ नाउ ड्राइड अप। मैनी साइट ऑफ द हड़प्पन सिविलाइजेशन आर सिचुएटेड अलॉन्ग द नाउ ड्राई कोर्स ऑफ द रिवर। सी हियर आर गिवन द पिक्चर ऑफ थार डेजर्ट। थार डेजर्ट स्प्रेड्स अक्रॉस राजस्थान, हरियाणा एंड सम पार्ट ऑफ गुजरात। मीन्स थार डेजर्ट जो है पूरे राजस्थान, हरियाणा और कुछ पार्ट जो गुजरात के दूर आगे तक फैला हुआ है। द पार्ट ऑफ द डेजर्ट इसका कुछ पार्ट्स जो है इन टूडेज पाकिस्तान, इस वो आज पाकिस्तान के कुछ एरिया में है। द डेजर्ट हैज़ द सतलज रिवर टू इट्स नॉर्थ। द डेजर्ट जो हैज़ उसको उनके नॉर्थ में सतलज रिवर है एंड इन टू इट्स ईस्ट अरावली माउंटेन रेंज एंड उसके साउथ में रन ऑफ कच्छ है एंड द वेस्ट में द इंडस रिवर है। घाघर रिवर जो है वो हिमाचल प्रदेश से ओरिजिनेट हुआ है, वहाँ से निकलता है, रिचेज द थार डेजर्ट। इट इज़ नोन एज हकरा। घाघर रिवर इज़ नोन एज हकरा इन पाकिस्तान। इट कोर्स इन राजस्थान एंड पाकिस्तान नॉट ड्राइड अप। इसका जो कुछ पार्ट्स है वो राजस्थान और पाकिस्तान में जो अभी सूख गया है, ड्राइड हो गया है। मैनी साइट्स जो है हड़प्पन सिविलाइजेशन का वो उसी से हड़प्पन सिविलाइजेशन का जो उसी ड्राई कोर्स में सिचुएटेड है, मतलब वहाँ पर ही जहाँ पे ये रिवर सूख गया है वहाँ पर ही हड़प्पन सिविलाइजेशन सिचुएटेड है।
नेक्स्ट फोर द डक्कन प्लेटोज. द रीजन बिटवीन द ईस्ट एंड द वेस्ट कोस्ट ऑफ इंडिया टेपर ऑफ टू इट्स टू द साउथ. दिस रीजन हैज द अरेबियन सी टू इट्स वेस्ट, द इंडियन ओशन टू इट्स साउथ एंड द बे ऑफ बंगाल टू इट्स ईस्ट. अ रीजन दस बाउंड बाय द सी ऑन थ्री साइड इज कॉल्ड अ पेनिनसुला. अ मेजर पार्ट ऑफ द इंडियन पेनिनसुला इज ऑक्यूपाइड बाय डक्कन प्लेटोज. द माउंटेन रेंजेस ऑफ द विंध्या एंड सतपुरा आर लोकेटेड टू द नॉर्थ ऑफ द डक्कन प्लेटो. द सह्याद्री माउंटेन रेंजेस आर टू इट्स वेस्ट. दे आर ऑल्सो नोन एज द वेस्टर्न घाट्स. टू द वेस्ट ऑफ द सह्याद्री इज द कोस्टल रीजन ऑफ कोंकण एंड मलाबार. द माउंटेन्स ऑन द ईस्टर्न साइड ऑफ द डक्कन प्लेटोज आर नोन एज द ईस्टर्न घाट्स. डक्कन प्लेटोज हैज फर्टाइल लैंड वेयर मैनी पोस्ट हरप्पन एग्रीग्रियन कल्चर फ्लोरिस्ड. डक्कन प्लेटो वॉज अ पार्ट ऑफ द मौर्य एम्पायर द लार्जेस्ट इन एंशियंट इंडिया. आफ्टर द डिक्लाइन ऑफ द मौर्य एम्पायर टू सेवरल अदर किंगडम्स एंड स्मॉलर एम्पायर्स कंटिन्यू टू फ्लोरिश इन दिस रीजन. डक्कन प्लेटो जो है द रीजन बिटवीन द ईस्ट एंड द वेस्ट कोस्ट ऑफ इंडिया. जो रीजन जो है ईस्ट और वेस्ट कोस्ट ऑफ इंडिया के बीच का है और साउथ की तरफ से थोड़ा दबा हुआ मतलब नीचे की ओर है. दिस रीजन हैज़ द अरेबियन सी टू इट्स वेस्ट. और इस रीजन के वेस्ट में अरेबियन सी है, इट्स साउथ द इंडियन ओशियन एंड द टू इट्स ईस्ट द बे ऑफ बंगाल इज देयर. अ रीजन दैट दस बाउंड बाय द सी ऑन द थ्री साइड्स. जो रीजन जो है तीन साइड से थ्री साइड से सी से घिरा हुआ हो बाउंड बाय द सी इज कॉल्ड पेनिनसुला. पेनिनसुला मीन्स जो एरिया जो है तीन साइड से घिरा हुआ हो सी से समुद्र से इज कॉल्ड पेनिनसुला. ए मेजर पार्ट ऑफ द इंडियन पेनिनसुला इज ऑक्यूपाइड बाय डक्कन प्लेटो. जो मेजर पार्ट है इंडियन पेनिनसुला का वो डक्कन प्लेटो है. प्लेटो मीन्स पठार मीन्स माउंटेनियस साइड. जैसा माउंटेन रहता है वैसे ही रहता है लेकिन उसका जो ऊपर का एरिया है वो टैपर रहता है मतलब थोड़ा दबा हुआ जैसा रहता है. माउंटेन रेंजेस जो है छोटे छोटे जो पहाड़ियाँ हैं विंध्या एंड सतपुरा ये लोकेटेड है दक्कन प्लेटोज के नॉर्थ में. द सह्याद्री माउंटेन रेंजेस जो है इसके वेस्ट में टू इट्स वेस्ट एंड दे आर ऑल्सो नोन एज वेस्टर्न घाट. टू द वेस्ट ऑफ द सह्याद्री इज़ द कोस्टल रीजन ऑफ कोंकण एंड मलाबार. जो वेस्ट सह्याद्री के वेस्ट में जो है कोस्टल रीजन है कोंकण एंड मलाबार का. देन द माउंटेन्स ऑन द ईस्टर्न साइड डक्कन प्लेटोज का आर नोन एज ईस्टर्न घाट. जो माउंटेन ईस्टर्न साइड में है डक्कन प्लेटोज के उसको ईस्टर्न घाट्स बोलते हैं. डक्कन प्लेटोज है फर्टाइल लैंड. ये फर्टाइल लैंड है वेयर मैनी पोस्ट हड़प्पन एग्रीग्रियन कल्चर फ्लोरिस. जहाँ पे पहले के जो है हड़प्पन टाइम के एग्रीग्रियन कल्चर फ्लोरिस्ट हुए थे. एग्रीग्रियन मतलब खेती वगैरह प्लांटेशन वगैरह हुए थे. देन डक्कन प्लेटोज वॉज अ पार्ट ऑफ मौर्य एम्पायर. डक्कन प्लेटो जो है मौर्य एम्पायर का एक पार्ट है द लार्जेस्ट इन एंशियंट इंडिया. आफ्टर द डिक्लाइन ऑफ मौर्य एम्पायर. जब भी डिक्लाइन मीन्स जब भी किसी एम्पायर का खत्म हो जाता है नष्ट हो जाना तो दिस इज कॉल्ड डिक्लाइन ऑफ मौर्य एम्पायर. टू सेवरल अदर किंगडम बहुत सारे उसके बाद अदर किंगडम्स छोटे छोटे अदर किंगडम्स अदर स्मॉलर एम्पायर्स कंटिन्यू टू फ्लोरिश इन दिस रीजन. वो वहाँ पे अपना किंगडम इस्टेब्लिश करने लगे. नेक्स्ट फिफ्थ वन द कोस्टल रीजन. फ्रॉम द टाइम ऑफ हड़प्पन सिविलाइजेशन एंशियंट इंडिया हैड ट्रेड रिलेशन विद द वेस्टर्न कंट्रीज. दिस ट्रेड वॉज कैरिड ऑन बाय सी. Therefore, India had developed contact and interaction with foreign culture and people at the seaports. Later on, land routes came to be used for trade and transport. But the importance of sea routes did not diminish. From the time of Harappan civilization ke time mein ancient India had trade relation with the western countries. And ancient India ka vyaparik sambandh tha western countries ke saath. दिस ट्रेड वॉज कैरिड ऑन बाय सी. ये जो है सी के द्वारा समुद्र के द्वारा ये व्यापार किया जाता था. देयर फॉर इंडिया हैड डेवलप कॉन्टेक्ट एंड इंटरेक्शन विद फॉरेन कल्चर. जिसके कारण से इंडिया का फॉरेन कल्चर और पीपल्स के साथ बहुत ही ज़्यादा कॉन्टेक्ट था और इंटरेक्शंस थे.
बाद में लैंड रूट्स केम टू बी यूज फॉर ट्रेड एंड ट्रांसपोर्ट. बाद में सी के अलावा जो है लैंड रूट वगैरह, लैंड रूट्स जो है वो भी यूज़ किए जाने लगे व्यापार करने के लिए, ट्रांसपोर्ट करने के लिए. बट द इम्पॉर्टेंस ऑफ सी रूट्स डिड नॉट डिमिनिश, मीन्स डिमिनिश मीन्स ख़त्म नहीं हुआ उसका, सी रूट का जो इम्पॉर्टेंस था, महत्व था, वो ख़त्म नहीं हुआ. 6-1 द आइलैंड इन द सी, अंडमान एंड निकोबार द इंडियन आइलैंड इन द बे ऑफ बंगाल. लक्षद्वीप इज ए ग्रुप ऑफ इंडियन आइलैंड इन द अरेबियन सी. द लोकेशन ऑफ दिस आइलैंड मे हैव बीन इम्पॉर्टेंट इन एंशियंट सी ट्रेड. द मैन्यूस्क्रिप्ट पेरिप्लस ऑफ द एरेथ्रियन सी और हैंडबुक ऑफ द रेड सी मेक्स अ मेंशन ऑफ इंडियन आइलैंड. इट हैज़ बीन रिटन बाय एन अननाउन ग्रीक सेलर. आइलैंड मीन्स अ लैंड विच ए लैंड विच सराउंडेड बाय द सी. दिस इज कॉल्ड टापू इन हिंदी. टापू मीन्स जो समुद्र के बीच में जो लैंड एरिया है उसको कहते हैं आइलैंड. अंडमान एंड निकोबार आर द आइलैंड, इंडियन आइलैंड इन द बे ऑफ बंगाल. बे ऑफ बंगाल का इंडियन आइलैंड है अंडमान एंड निकोबार. लक्षद्वीप इज ए ग्रुप ऑफ इंडियन आइलैंड इन द अरेबियन सी. और लक्षद्वीप जो है वो अरेबियन सी का इंडियन आइलैंड है. द लोकेशन ऑफ दीज आइलैंड्स, इसका जो लोकेशन है वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है इन एंशियंट सी ट्रेड के पर्पज़ से. देन मैन्यूस्क्रिप्ट, जो मैन्यूस्क्रिप्ट लिखा गया है पेरिप्लस ऑफ द एरेथ्रियन सी और हैंडबुक ऑफ रेड सी में, उसमें इस आइलैंड के बारे में मेंशन किया गया है. इट हैज़ बीन रिटन बाय एन अननोन ग्रीक सेलर. ये जो है ग्रीक सेलर, एक अननोन मतलब जिसको कोई जानता नहीं है, वैसे ग्रीक सेलर के द्वारा लिखा गया है. हियर इज गिवेन द मैप ऑफ इंडिया. ऑब्जर्व केयरफुली एंड यू कैन डू दिस सो द फॉलोइंग ऑन एट आउटलाइन मैप ऑफ इंडिया. द हिमालय माउंटेन, सेकेंड वन द थार डेजर्ट, थर्ड वन ईस्ट कोस्ट. दिज ऑल आर गिवेन इन द मैप. ऑब्जर्व केयरफुली एंड फाइंड आउट दिस एरिया. नेक्स्ट 1.3 द इंडियन सब कॉन्टिनेंट, द सिटीज ऑफ हरप्पन, हरप्पा एंड मोहनजोदारो आर इन टूडेज पाकिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका एंड इंडिया टुगेदर फॉर्म द रीजन नोन एज साउथ एशिया. कंसिडरिंग द एक्सपांस एंड सिग्निफिकेंस ऑफ इंडिया इन दिस रीजन, इट इज़ ऑल्सो नोन एज द इंडियन सब कॉन्टिनेंट. द हरप्पन सिविलाइजेशन हैड स्प्रेड मेनली इन द नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट ऑफ द इंडियन सब कॉन्टिनेंट. चाइना एंड म्यांमार, आवर नेबरिंग कंट्रीज, आर नॉट ए पार्ट ऑफ साउथ एशिया और द इंडियन सब कॉन्टिनेंट. हाउ एवर दे हैड कल्चरल एंड ट्रेड रिलेशन विद एंशियंट इंडिया. दे हैव एन इम्पॉर्टेंट प्लेस इन द स्टडी ऑफ एंशियंट इंडियन हिस्ट्री. वी ऑलरेडी लर्न अबाउट द इंडियन सब कॉन्टिनेंट. द सिटीज़ ऑफ हड़प्पा एंड मोहनजोदारो, जो सिटीज़ है हड़प्पा एंड मोहनजोदारो का, आर इन टूडेज़ पाकिस्तान, वो आई भी पाकिस्तान में है. अफगानिस्तान, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका एंड इंडिया टुगेदर, ये सब जो है मिलके जो रीजन बनाते हैं साउथ एशिया, एंड ये जो है इंडियन सब कॉन्टिनेंट कहे जाते हैं. इस पूरे एरिया को इंडियन सब कॉन्टिनेंट कहा जाता है. द हरप्पन सिविलाइजेशन है स्प्रेड मेनली इन द नॉर्थ एंड वेस्टर्न पार्ट ऑफ इंडियन सब कॉन्टिनेंट. हरप्पन सिविलाइजेशन जो है वो जो नॉर्थन पार्ट, नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट है इंडियन सब कॉन्टिनेंट का, वहाँ पे फैला हुआ है. चाइना एंड म्यांमार जो है हमारी नेबरिंग कंट्रीज है, हमारे कंट्रीज के जो जुड़े हुए कंट्रीज है उनको कहते हैं नेबरिंग कंट्रीज. आर नॉट ए पार्ट ऑफ साउथ एशिया, वो साउथ एशिया का पार्ट नहीं है और द इंडियन सब कॉन्टिनेंट का भी पार्ट नहीं है. हाउ एवर दे हैड कल्चरल एंड ट्रेड रिलेशन, हमारा उनके साथ कल्चरल एंड ट्रेड रिलेशन है विथ एंशियंट इंडिया. दे हैव एन इम्पॉर्टेंट प्लेस इन द स्टडी ऑफ एंशियंट इंडियन हिस्ट्री. जब भी हम लोग स्टडी करते हैं इसका, इनका बहुत ही इम्पॉर्टेंट प्लेस है इन द स्टडी ऑफ एंशियंट इंडियन हिस्ट्री. Now this lesson will be finished. There are given some question in your textbook. You have to do it in your notebook. These are the questions. You have to do it in your notebook. Thank you.